एयरपोर्ट से ले जाते हुए पकड़ी गई सबसे क्या वाहियात मिला? चीजें। सबसे पहले अभी देखना 12 भाई, अक्टूबर बहुत को मजा 2 आएगा। लोग रशिया से इस्तांबुल आए 4 सूटकेस लेकर और एयरपोर्ट पर इन्हें 4 दबोच लिया गया सूटकेस। क्योंकि ये कस्टम से बच के क्या भाग रहे था? थे। फिर जब इनके सूटकेसेस चेक किए गए तो उसमें 10,300 ये क्या? पूंछ मिली लोमड़ी की, जिनकी टोटल कीमत लोमड़ी की 37 इतनी सारी लाख पूंछ? रुपीस थी। लोमड़ियों की पूंछें, शरीर कहाँ गया? नेक्स्ट बनाए 29 ये सितंबर क्या को करेंगे एक उससे? महिला अमेरिका के ये एयरपोर्ट क्या? पर पकड़ी गई जिसके पास एक बॉक्स था और उसमें उसमें थी क्या? जिराफ की पूप, जिसे वो लेडीज ये क्या केनिया से होगा? लाई थी गले का हार बनवाने के लिए ताकि ओ यार। पहनकर खुशबू से क्या मूड क्या करते फ्रेश रहे। रहते हैं लोग।